अस्सलाम वालेकुम। ये एंड ऑफ सितंबर 2022 है। गोजल के इलाका गुलमत और शिशकत में मकामी लोगों ने ज़ेर ज़मीन पहाड़ों के नीचे कुछ आवाज़ें सुनी हैं जो कि कुछ दिनों से वो मुसलसल सुन रहे हैं। इसके अलावा वो हल्की फुल्की सरसराहट या हल्की फुल्की ज़मीन की हरकत भी महसूस कर रहे हैं। ये ऐसी ही आवाज़ें हैं जो कि अताबाद के पास सुनी गई थी और लैंडस्लाइडिंग हुई थी। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने अपनी टीम रवाना कर दी है जो कि वहाँ पे इस चीज़ का खोज लगाएंगे कि ये किस किस्म की आवाज़ें हैं ताकि प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए जा सकें। अल्लाह ताला इलाके के तमाम लोगों को महफूज रखे और किसी भी हादसे से बचाए। आमीन।